अस्सलाम वालेकुम। आज इफ्तार रेसिपी में हम बनाएंगे शाही फॉइल चिकन सीख। इसके लिए हमें चाहिए बोनलेस चिकन, हरी मिर्च, प्याज, जीरा पाउडर, गरम मसाला, नमक, काली मिर्च पाउडर, चाट मसाला, धनिया पाउडर, अदरक लहसुन पेस्ट, हरा धनिया। इन सब का फाइन पेस्ट बना ले। लेमन जूस, ब्रेड क्रम, ऑयल ऐड करके इसे अच्छी तरह मिक्स करें। अब इसमें कोयले का स्मोक देना है। गर्म कोयला रखेंगे, इस पे ऑयल ऐड करेंगे और इसे 5 मिनट के लिए ढक देंगे और इसे 30 मिनट के लिए मैरिनेट करेंगे। एक पॉलीथीन लेंगे, उस पे ऑयल लगाएंगे, मिश्रण ऐड करेंगे, इसे फ्लैट करेंगे, इसमें चीज ऐड करेंगे। जिस तरह वीडियो में बताया जा रहा है उसी तरह फोल्ड करें। सारी सीख तैयार हो चुकी है। अब इसके लिए एक सॉस बनाएंगे। अब हम लेंगे फ्रेश क्रीम, चीज, मोज़रेला चीज, चाट मसाला, चिली फ्लेक्स, ओरिगेनो, काली मिर्च पाउडर, हरा धनिया और इसे अच्छी तरह मिक्स करेंगे। सॉस तैयार हो चुका है। अब इसे लो फ्लेम पर गोल्डन होने तक शैलो फ्राई करेंगे। सिल्वर फॉइल लेंगे, जो सॉस रेडी किया था वो ऐड करेंगे, सीख कबाब रखेंगे, उस पर और सॉस ऐड करेंगे और इसे फोल्ड कर लेंगे। गरम पैन पे सारी सीख ऐड करें, इसे 2 से 3 मिनट के लिए ढक के सेक ले। फ्लेम को लो रखें। अब इसी तरह दूसरी साइड भी सेक ले। अब हमारी शाही सीख चिकन सीख बनके रेडी है। इस क्रीमी जूसी चिकन सीख को इफ्तारी में ज़रूर ट्राई करें और अपनों के साथ एंजॉय करें। ऐसी ही यम्मी यम्मी रेसिपीज़ के लिए मुझे सब्सक्राइब करें और इंस्टा पे फॉलो करें।